एरो इंडिया 2025 में भी ये देखा गया कि जब एयर चीफ मार्शल ने पब्लिकली हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड पर भरोसे की कमी दिखाई। उनका कहना था कि आईएएफ को एचएएल पर पूरा भरोसा ही नहीं है, क्योंकि डिलीवरी डिलेज, क्वालिटी कंट्रोल और स्पीड ऑफ प्रोडक्शन में अभी भी बहुत सारे इश्यूज हैं। देखिए, अगर इंडियन एयरफोर्स को ही अपने इंडिजिनस एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरर्स पे भरोसा नहीं है, तो इसका मतलब ये है कि हम सेल्फ रिलायंस से बहुत ज़्यादा ही दूर हैं और भविष्य में हम फॉरेन के जेट्स पर ही ज़्यादा डिपेंडेंट होने वाले हैं। लेकिन हमें यह भी समझना होगा कि F-35 जैसे फाइटर जेट्स कोई जादू की छड़ी तो है नहीं।